सिनफिन कंपनी का सोलर एसी आयुर्वेदा मॉडल। कुछ स्पेसिफिकेशन। तो यूट्यूब पे कैसे फेमस होगा? नाम बोलो अपना। चैनल नहीं है क्या अपना? है भाई, शिवम चौधरी जी। चक्कू लिया ना, इतनी देर में चक्कू से काट देता। नीचे नीचे अटक रही, नीचे अटक रही है। उठा दे ऊपर, पूरा उठ जाएगा, पूरा उठ जाएगा तो। ये पाइप्स हैं, ठीक। फेस टर्न करिए एक बार। सिनफिन सोलर एसी 1.5 टन 2 किलोवाट।